जमाइयां आना एक यूनिवर्सल जादू की दलील नहीं है, बल्कि एक ही किस्म के जादू की दलील है। और वो ये है, या तो कोई आपको हासिल करना चाहता है या कोई आपको किसी से जुदा करना चाहता है। जमाइयां औरत को भी आती हैं, मर्द को भी आती हैं, लड़के को भी आती हैं, लड़की को भी आती हैं। आपने कभी नहीं देखा होगा कि ये किसी और के लिए जो जादू इस्तेमाल हो उनको आए, क्योंकि ज्यादातर आमिल हजरात या सिफल जादू करने वाले लड़का लड़की के लिए इस हमले को जब इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे लड़के लड़कियों की सिम्टम्स में जमाइयों का आना फ्रीक्वेंटली ज्यादा होने लगता है। उनको जमाइयों के बाद नींद नहीं आती, लेकिन जमाइयां जरूर आती हैं। यहां तक कि खाने के दौरान भी उन्हें जमाई आती है, बात करने के दौरान भी जमाई आती है।